नमस्कार दोस्तों, डिजिटल पावर यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आरआरबी एनटीपीसी रिजल्ट जारी किया जा चुका है और इसको आप कैसे चेक करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। अभी अभी जो है इसका लिंक एक्टिव हुआ है। जो भी स्टूडेंट एनटीपीसी टाइपिंग रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं उनका रिजल्ट जो बिल्कुल आ चुका है और इसका यहाँ पे मैं आपको लाइव चेक करके दिखाऊंगा कि इसका रिजल्ट आया है। और जिसका भी इसमें रिजल्ट आ चुका है उसकी नौकरी पक्की समझे और वो कमेंट करके बताएंगे कि आपका रिजल्ट में पास है या क्या है टाइपिंग स्किल, क्योंकि इसमें जो है सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग था। तो क्वालिफाई आप किए हैं या नहीं किए हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए सबसे पहले आपको जो रिजल्ट देखने का तरीका है हम आपको बता देते हैं। तो आपको किसी भी आरआरबी की वेबसाइट पे चले जाना है। एग्जाम्पल के तौर पर अभी जो अपडेट दिया गया है वो अभी आरआरबी चेन्नई की ऑफिशियल वेबसाइट पे है। अगर आप किसी दूसरे बोर्ड से हैं, किसी दूसरे जोन से हैं, तो आप उस बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं। फिलहाल आरआरबी आपको चेन्नई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। वेबसाइट पे आने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको फर्स्ट में ही मिलेगा CN नंबर 01/2019 और यहाँ पे नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी यानी एनटीपीसी अंडर ग्रेजुएट एंड ग्रेजुएट पोस्ट के लिए दिया गया है। इसमें आपको नीचे मिलेगा क्लिक हियर टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट का, बस इस पे आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करते हैं आपके सामने जो एनटीपीसी का जो रिजल्ट है वो आपके सामने कुछ इस तरह से उसका पेज ओपन होकर आएगा और इसको आप डेस्कटॉप साइड कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है। यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, मंथ, ईयर और डे के अनुसार। उसके बाद यहाँ से लॉगिन करके आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं। और यहाँ पे एक बात बताई गई है उसको आप नोटिस कीजिएगा। आरआरबी तिरुवनंतपुरम, चेन्नई, भुवनेश्वर एंड सिलीगुड़ी कैंडिडेट कैन व्यू देयर रिजल्ट ऑफ टाइपिंग टेस्ट, यानी जो भी स्टूडेंट तिरुवनंतपुरम, चेन्नई और भुवनेश्वर, सिलीगुड़ी के हैं वो अपना टाइपिंग रिजल्ट जो टेस्ट था उसका रिजल्ट यहाँ पे देख सकते हैं। तो कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपका कितना मार्क्स आया हुआ है। फिलहाल मेरे पास कोई भी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ नहीं है तो मैं यहाँ पे आपको लाइव तो नहीं दिखा सकता, लेकिन अगर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ आता है कमेंट बॉक्स में मैं आपको रिजल्ट चेक करके बता दूंगा। तो अपडेट कैसे लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलता है नए वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।